फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी इन्फिनिक्स फ़ोन में आप किसी के पास कॉल कर रहे हो तो आपकी आवाज़ ही नहीं जा रही है, तो आप में भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप लिस्ट का ऑप्शन आएगा, नहीं तो आपको सेल ऑल का ऐप देखने को मिलता होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपके इन्फिनिक्स फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल मतलब डाउनलोड होंगे वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपने कॉल डायलर ऐप को ढूंढ लेना है, जिससे भी आप कॉल करते हैं उस ऐप को आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे है, तो सिंपली आपको ढूंढने के बाद उसी पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सबसे पहले तो फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको करके यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरेज एंड कैचेस का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे सबसे पहले तो आपको क्लियर कैचेस कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर ऑल डाटा मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करने से फ्रेंड्स आपके मोबाइल से कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, ना आपकी कॉल हिस्ट्री डिलीट होगी। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा परमिशंस का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले तो आपको अलाउड का ऑप्शन मिल जाएगा। उसका थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको नॉट अलाउड का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको देख लेना कौन सा चीज़ आपका नॉट अलाउड में है, तो सारे के सारे को आपको अलाउ कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अलाउ कर रहा हूँ, आप में भी जो नॉट अलाउड में होगा उसे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको पूरा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स एक काम लास्ट करिएगा, आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखना है। देन यहाँ पे आपको री स्टार्ट या फिर रीबूट का ऑप्शन मिलेगा, तो एक बार अपने फ़ोन को री स्टार्ट या फिर रीबूट कर दीजिएगा। इतना करने से फ्रेंड्स आपके फ़ोन के सिस्टम में कोई भी प्रॉब्लम रहेगा वो 100% फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।